तो वो तो नहीं बाहर आ गया था ना, उसको तो अंदर करना था ना मेरे को। पैसा डाल दे। ये वाला साटेंगे, एक वो लाए उसको साटेंगे, काम चल जाएगा कम से कम। ये गेटर जो काटा था गाइस, देख सकते हो कैसा उल्टा कटिंग है, ये इसमें चिमटी मारता है। जो बंदा गेटर काटने वाला मेरा वीडियो देखे हो, गेटर इधर से काटे भाई, इधर से ना काटे, इधर से काटे। इससे क्या चिमटी नहीं लेता, इससे इधर अंदर साइड से चिमटी मारेगा कि अंदर साइड पूरा कटिंग कर दिया। ट्यूब डालने से, ट्यूब ऊपर में डालने से उसको भी चिमटी मारेगा, फिर उसको मारेगा।